मैंने मीशो से ऑर्डर किया था बैंगल बॉक्स और ये मुझे मिला था 230 रुपीज़ में। बहुत अच्छा है, मैं इसको 5 आउट ऑफ 5 स्टार देना चाहूँगी क्योंकि क्वालिटी बहुत अच्छी है और हमारे बैंगल्स भी जो हैं वो ऑर्गेनाइज रहेंगे। ये देखें, बॉक्स की क्वालिटी चेक करें, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। बहुत सारे बैंगल्स जो हैं वो एक बॉक्स के अंदर आ जाएंगे और आप इसको रिमूव करके अगर आप कुछ और रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं, या फिर आप इसे जैसा है वैसे ही यूज़ कर लें क्योंकि ये बना ही बैंगल्स रखने के लिए है। तो बहुत अच्छा लगेगा बैंगल रखने से। ये देखिए, मैंने रखा है और एक बॉक्स में भी रखने वाली हूँ, आप भी ले सकते हैं। बहुत अच्छा है। ओके, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल।